हेलो गाइस, तो ये कस्टमर की है रिपेयर होने के लिए आई थी। इसके अंदर जो है बच्चा जब बैठता है, जैसे ही बच्चा बैठता है वैसे ही गाड़ी से पहियों से आवाज़ आती है, खटर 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 की आवाज़ आती है, जिसके कारण पहिया सही से घूम नहीं पाता है। गरारियों को बदलने के लिए आपको गरारी वैसे बदलती नहीं है। आपको यहाँ पे पेचकस लगाना है, ये खुल जाएगा। इसके बाद इसके अंदर नट होगा, नहीं